हमारे ब्रह्मांड में उनका पिंड, तारे, गैलेक्सियाँ, कई सारी चीज़ें हैं, लेकिन जीवन केवल हमारी धरती पे ही है। और ये जीवन कहीं और से नहीं बल्कि महासागरों से हुई है। उनमें से एक महासागर है अंटार्कटिक ओशन। अंटार्कटिक धरती का 7वां महाद्वीप है। इसका आकार भारत और चीन से भी बड़ा है। पृथ्वी के 6 महाद्वीप समुद्री रास्तों से जुड़े हुए हैं, लेकिन अंटार्कटिक चारों तरफ से पानी से घिरा है और सबसे अलग थलग है। यह दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी छोर के पहाड़ से 900 किलोमीटर दूर है। इतनी लंबाई तय करने के लिए हवाई जहाज से आपको 1 से 1.5 घंटा तक समय लग सकता है।